देखो भाई, सर्दी का मौसम चल रहा है और इस टाइम लोगों को जुकाम खांसी जल्दी हो जाता है। अब जुकाम से छुटकारा पाने के लिए कुछ लोग ये बोल देते हैं कि थोड़ी सी रम या ब्रांडी पी लो। अब सवाल ये है कि ब्रांडी से सच में जुकाम ठीक होता भी है या नहीं, या फिर लोग वैसे ही शराब को पीने के लिए बोल देते हैं। जानते हैं इस वीडियो में। आप बस लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। दरअसल वैसे तो हमें किसी भी शराब का सेवन नहीं करना चाहिए, ये हमारे सेहत के लिए नुकसानदायक होती है, लेकिन विज्ञान ये मानता है कि अल्कोहल से गर्मी मिलती है। अब ब्रांडी और रम में जो एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं, इससे हमारे गले की सफाई हो जाती है और बलगम वगैरह की समस्या भी खत्म होती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप ड्रिंक करने लग जाओ, क्योंकि ज्यादा अल्कोहल पीने से हमारे शरीर की इम्यूनिटी पावर कमजोर हो जाती है।